का व्लॉग भी दोपहर को स्टार्ट हो रहा है। और अब हम जाएंगे मंदिर। आज है लास्ट। हाँ आज लास्ट है। आज रामायण का सार। हाँ, आज रामायण का सार है। तो हम लेट हो चुके हैं, वैसे अभी एंड होने वाला है। और गाइस हम लेट हो गए, एंड होने वाला है शायद अभी, तो अभी जाएंगे। तो गाइस कल रात में ना जल्दी जल्दी उठे थे वैसे तो। फिर लेट होते गाइस, हम रेडी होके तैयार कर रहे हैं। चलो चलते हैं जल्दी से मंदिर, ठीक है? हाँ, डन। ठीक है, बाय। चलो बाय। आपको हमारे रामायण तक करने नहीं मिलेगा। मैं बोल तो गाइस पीहू ने जैसे बताया है, अब रामायण हमारे ब्लॉग में देखने को नहीं मिलेगा। आज लास्ट डे था तो ख़त्म हो चुके, एंड हो चुके। आज समापन था तो हम थोड़ा लेट हो गए थे और अभी जाके माथा टेक के भंडारा खा के प्रसाद लेके आ गए हैं। तो बस रामायण का सार यहीं तक था। अब हम आपको हमारी फैमिली का ब्लॉग देखने को नहीं मिलेगा। यस। तो गाइस हम आए हैं, मैं और पीहू छत पे। 4 बज गए हैं और कोल्ड हो रखा है मुझे, और छाया है, सूरज भी है, मतलब धूप छाया दोनों हो रखी है और थोड़ा अच्छा लग रहा है छत पे आके। यहाँ से हम तोड़ कर ले जाएंगे ग्लोबेल की टहनी। जो गिलोय होता है ना, वो बहुत अच्छा होता है कोल्ड में। उसकी टहनी को तोड़ के चुटकी भर अजवाइन, थोड़ा सा अदरक मिला के काढ़ा बनाएंगे 1 गिलास पानी का। जब आधा रह जाएगा तो पीऊँगे उसको। उससे कोल्ड में बहुत आराम मिलता है। इंस्टेंट ठीक होने वाला घरेलू नुस्खा है ये। तो थोड़ी देर में तोड़ती हूँ गिलोय, तब तक यहीं बैठते हैं। ये होता है गिलोय, इसके पत्ते तो हमें नहीं चाहिए, टहनी चाहिए होती है हमें। इतने से टहनी नहीं है। गाइस थोड़ी देर पहले ना इसके ऊपर ये देख, बिल्ली बैठी थी। हमें ये नहीं चाहिए, खराब हिस्सा नहीं चाहिए हमें। ऐसे तोड़ दिया है इसको। इतना। अब जब हम काढ़ा बनाएंगे ना, इतने से बनाएंगे। गाइस इधर तो हमारी स्किन जल जाएगी, बड़ी धूप है। चलो हम नीचे जाके वो करते हैं इसको। गाइस इतने से तो काढ़ा बनाना होता है, जाके मैं नीचे ले जाती हूँ सारे। बाद में मिलते हैं नीचे, बाय। तो चलिए मैं बनाती हूँ काढ़ा, पीती हूँ, फिर धोएंगे कपड़े। और चलिए आपको भी दिखाती हूँ काढ़ा मैं कैसे बनाती हूँ और उससे कैसे मेरा जुकाम इंस्टेंट ठीक हो जाता है। काढ़ा बनाने के लिए हमें लेनी है अजवाइन, 1 छोटा टुकड़ा गिलोय का, और 1 गिलास पानी, और 1 छोटा टुकड़ा अदरक का। हमें 1 गिलास पानी को इसमें डाल देना है। पानी डालो और जो अदरक का टुकड़ा है उसको कूट के डालना है आपको। और गाइस बनाना उतना ही है जितना पी सको। इसको बना के रखना नहीं होता, स्टोक करके नहीं रखना होता। तो इसको मैंने कूट लिया है, देखो। इसको ऐसे कूट लेना है, फिर इसको डाल देना है जैसे कूट के।
ऐसे कूट के डालना है। और फिर ये जो टहनी है गिलोय की, इसको भी आप थोड़ा थोड़ा ऐसे कूट के डालोगे, ताकि इसका जो रस है अंदर से वो अच्छे से निकल जाए। इसको ऐसे करके डालना है आपने, ठीक है। तो ऐसे करके इसको डालना है, तो इसका जो रस निकलेगा ना वो काफ़ी अच्छा निकलेगा। अभी हमने एक चीज़ और इसमें डालनी है, एक चुटकी अजवाइन डालनी है, सिर्फ एक चुटकी अजवाइन, ज़्यादा नहीं डालनी है, थोड़ी सी और ले सकते हो, 1-1.5 चुटकी ही डालनी है। तो हम इसको उबालना है अच्छे से, ये कुछ और नहीं डालना है, सिर्फ ये 3 चीज़ें आपको डालनी है। और चलिए अब हम इसको उबालते हैं। तो देखिए ये कुछ ही देर में बनके तैयार हो जाएगा। चलिए जब तक काढ़ा बन रहा है तब तक मैं निकाल देती हूँ धोने के कपड़े, क्योंकि कल संडे है। वैसे हम संडे को ही धोते हैं ज़्यादातर कपड़े, पर कल नहीं धो पाएंगे क्योंकि कल हमें जाना है। कल हमें जाना है, मामा जी की डेथ हो गई थी, उनके भोग है कल, तो वहाँ जाना है मुझे और पीहू के। मैं और पीहू वहाँ जाएंगे, और पीहू के पापा और दिवांशु, इनके दोस्त के पापा के उसमें जाना है भोग में। तो कल हम सब जा रहे हैं, तो आज ही कपड़े धोने हैं। तो 4:30 हो गए हैं, मशीन लगा देती हूँ मैं और धुल जाएंगे, सूख जाएंगे। तो चलिए जब तक काढ़ा बन रहा है कपड़े निकाल देते हैं। देखो उबल रहा है, अभी अच्छे से बना नहीं है। जब ये बन जाता है ना अच्छे से, मतलब 1 गिलास मैंने डाला है, 1 गिलास से ये हाफ रह जाएगा, और इसका कलर जो होगा ना वो बिल्कुल ग्रीन हो जाएगा, ग्रीन हो जाएगा। अभी हल्का हल्का ग्रीन हुआ है, पर ये पूरा ग्रीन हो जाएगा, तब ये मान लो अच्छे से बन गया है। तो बन रहा है अभी। धोने के कपड़े यहाँ भी हैं, बहुत सारे अंदर भी हैं, तो चलिए निकालते हैं हम कपड़े, वो सारे पड़े हैं। तो यहाँ पे काढ़ा बन के रेडी हो चुका है, देखिए बिल्कुल ग्रीन हो गया है। अभी जब इसको गिलास में डालेंगे ना तब आपको ज़्यादा अच्छे से दिखेगा। तो इसको अभी थोड़ा ठंडा होने देते हैं और फिर पीते हैं। लगा दिए कपड़े, अभी जब तक धुल रहे हैं। आप भी धुला रहे हो? क्या कर रहे हो आप इसमें? सारे कपड़े मैंने डाले। गाइस पीहू ने डाले हैं कपड़े, मैंने उठा के दिए इसको, और अभी ये देखो ढेर लगा हुआ है, मतलब लग जाएगा 2 घंटे लग जाएंगे आराम से कपड़ों में। चलो कोई नहीं, इस मशीन के अंदर अब गाइस हम पीते हैं काढ़ा। चलो बंद कर देते हैं, ठीक है गाइस। अब ये काढ़ा ठंडा हो चुका है, अब हम इसको छान के पियेंगे। कपड़े लगाने के चक्कर में ये थोड़ा सा ज़्यादा ही ठंडा हो गया, जिसको थोड़ा सा गर्म करूँगी हल्का सा, क्योंकि ठंडा भी मुझे अच्छा नहीं लगता। इसको हल्का सा गर्म करके फिर पियोंगे। हो चुका है, चलो छान लेते हैं इसको। ये देखिए ये पूरा हाफ गिलास बन गया है, मतलब 1 गिलास पानी लिया था, पूरा हाफ बन गया है। तो चलिए पीते हैं। तो देखो गाइस ये ऐसे ग्रीन बन जाएगा, हल्का सा गर्म हो गया है। तो आप इसको पियो, कोल्ड कप से आराम पाओ। आप जितना काढ़ा बनाओगे उसको पूरा पीना है।
ये टेस्टलेस है, इसमें से अजवाइन का, गिलोय का और अदरक का थोड़ा टेस्ट आएगा, पर इतना भी ख़राब नहीं होता कि आप पी नहीं सकते। कोई टेस्ट नहीं आएगा इसका, थोड़ा सा वही जो मैंने बताया वही आएगा, पर अभी इंस्टेंट रिजल्ट देता है। आपकी नाक बंद है वो खुल जाएगी, गले में दर्द है वो ठीक हो जाएगा थोड़ा, और थोड़ी ही देर में कफ कोल्ड से भी आराम मिल जाएगा। तो आप सब भी जब भी बनाएं तुरंत उसको बना के पिए, और इसको डेली, जब तक अगर किसी को आराम नहीं लग रहा तो दूसरे दिन भी बनाए, डेली पी सकते हैं। दिन में एक बार ही पी लें, ठीक है, दिन में एक बार इसको डेली पी लें जिसको ज़्यादा दिक्कत है। तो ये था मेरा काढ़ा रेसिपी जो मैंने शेयर की, जो मैं पीती हूँ, बच्चों को भी देती हूँ, इससे आराम मिल जाता है। तो चलिए अब कपड़े जो लगाए हुए हैं उनको निपटा देते हैं। वैसे कपड़े धुल गए हैं सारे ही, अभी रात में सूख जाएंगे शायद, पता नहीं कितना टाइम लगेगा सूखने में। कुछ कपड़ों के लिए जगह नहीं बची है तो इनको चेयर के ऊपर ही सुखा देते हैं। कपड़े साइकिल पे आ गए गाइस, साइकिल पे गिरा दिया है गाइस। 8 बज गए हैं और मैं बना रही हूँ अभी आटा गूंद रही हूँ, जल्दी रोटी बनाते हैं आज और फिर सोते हैं आके एडिटिंग करके, ब्लॉग अपलोड करके, ताकि आपको जल्दी 9 बजे ब्लॉग मिल जाए और आप लोग देखो। तो चलिए जल्दी से खाना तैयार करके खा के सोते हैं। और पीहू जी आज जल्दी खाना खा रहे हो, जल्दी सो जाओगे पक्का? आज ये लड़की 8:20 पे खाना खा रही है, सो जाएगी ना पक्का? ये रोज 12 बजे सोती है, आज सो जाएगी ना 9 बजे सुबह जल्दी। अब हम सब ने खा चुका है खाना, भैया ने भी और मम्मी ने भी और मैंने भी और पापा ने भी, और मैं अपना स्कूल का काम कर रही थी। कितने बजे बस बज रहे हैं 8:34। बस अब हम सोएंगे। तो गाइस आज का ब्लॉग आपको अच्छा लगा और थोड़े से काम मैं सुबह कर दूँगी। तो गाइस आज का ब्लॉग अच्छा लगा है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए गुड बाय।